हेलो गाइस, दिस इज़ अल्थान गार्डन और आज मैं आई हूँ मेरे बर्थडे के दिन। रूपल मेरी फ्रेंड सरप्राइज़ दे रही है छोटे से गार्डन में। और ये गार्डन बड़ा सुनसान में कोई है ही दिख ही नहीं रहा है। थोड़ी फट रही है बट है अच्छा है। ओके, लिटिल बिट नाइस। और आज का डे भी बहुत स्पेशल था और बारिश भी थोड़ा कर दिया भगवान ने, तो डे और भी बना दिया। जॉब से थकी हुई हाई थी, अब आज थोड़ा हम सेलिब्रेट करेंगे उसके साथ। और वो भी गार्डन में थोड़ा रिलैक्स भी फील हो रहा है और फ्रेंड्स के साथ ऑलवेज हैप्पी। थोड़ा खुश कर देगी मार And we are waiting for Shraddha Mishra and she is not yet come. Yes, she is Hope waiting, so she waiting. reaches soon with us. Now we'll guide you the next step क्या होता है हमारा। Bye बाय गाइस, हैव अ नाइस डे। और हमारा पेज लाइक करने के लिए, हमारा वॉइस को लव करने के लिए हमें मोर एंड लाइक्स एंड सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके लिए थैंक